अल्लाहुम्मा बल्ल मोहम्मद अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे अल्लाह पाक आप सबको अपने फिर ज़मान में रखे सलामत रखे आमीन अच्छा जनाब मार्केट की डेली अपडेट आपके साथ शेयर कर देता हूँ देखते हैं जनाब कल का सेशन आने वाला थर्टी फर्स्ट जुलाई का क्योंकि कल मंथली क्लोजिंग भी होनी है मंथ ऑफ जुलाई की तो कल का सेशन इस हवाले से इंपॉर्टेंट रखता है सबसे पहले बात करेंगे आज की क्लोजिंग की तो जनाब आज के सी हंड्रेड इंडेज की जो क्लोजिंग हुई है नेगेटिव हुई है सेवेंटी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट के ऊपर इंडेक्स ने क्लोजिंग एडजस्ट की है वन हंड्रेड नाइन्टी एट पॉइंट इंडेक्स ने डिक्लाइन किए हैं जीरो पॉइंट ट्वेंटी फाइव परसेंट इंडेक्स नेगेटिव रहा है कल जनाब जो एक दिन की तेज़ी देखी गई थी आज जनाब वो तेज़ी ख़त्म होती हुई नजर आई है अगर बात करें इंडेक्स के आज की हाई की सेवेंटी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का अपना हाई पोस्ट किया है अगर लो की बात की जाए सेवेंटी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड एटीन का अपना लो पोस्ट किया है वॉल्यूम की बात की जाए वन हंड्रेड फोर्टी थ्री इशारिया फिफ्टीन बिलियस के वॉल्यूम लगे हैं जो कि कल की नस्बत हायर हैं आज के टॉप टेन एक्टिव स्टॉक्स की बात की जाए नंबर वन पे टॉम सी एल है उसके बाद सरल है थर्ड नंबर पे एफ सी सी एल उसके बाद एफ़ एफ बी एल वेवस एफ डब्ल्यू टी एल एफ एफ सी के ई एल और ए वी एन टॉप टेन एक्टिव स्टॉक्स में देखना पाँच स्टॉक नेगेटिव रहे हैं पाँच स्टॉक पॉजिटिव रहे हैं की बात की जाए तो इनाम ट्वेंटी सेवन कंपनीज को अपर कैप लगा नंबर वन पे डबल ए टी एम है उसके बाद ए के डी एच एल ए आर सी टी एम बी ए पी एल क्लाउड सी एल वी एल डी डब्ल्यू एफ जेड सी एम गैमन जी एस पी एम जी यू एस एम एच एस पी आई के एच वाई टी के एस टी एम एल पी जी एल एम डब्ल्यू एम पी एन सी एल और पी एस एम पी एच डी एल पी आई एन एल पी पी वी सी आर ई डब्ल्यू एम एस एन एस एम एस ई एल सेल और एच एस सी एम इन ट्वेंटी सेवन कंपनीज को अपर लगा है लोअर कैप की बात की जाए फाइव कंपनीज़ को लोअर कैप लगाए ए आर पाक को डाक को ग्रिल को के पी यू एस को और पीको को अब बात करते हैं ना कुछ कुछ न्यूज़ की कुछ कारोबारी खबरों की सबसे पहले बात करेंगे गुजशत साल की बनस्बत रवा माली साल गैर मुल्की सरमयकारी में सत्रह फ़ीसद इजाफा देखा गया है थोड़ा सा इनाम न्यूज़ को पढ़ लेते हैं एस आई एफ सी के कोशिशें हाथिर खा गैर मुल्क सरमकारी को रागब करने में अहम किरदार अदा कर रही हैं जिस कारोबार का माहौल मजीद बेहतर हो रहा है इस्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानब से जारी करदा अहद वशुमार के मुताबिक माली साल दो हज़ार चौबीस के दौरान ग़ैर मुल्क सरमयकारी 1.9 बिलियन डॉलर तक पहुंच गई जो कि गुज्तर साल 1.62 बिलियन डॉलर थी अच्छा ना ओ के हवाले से एक न्यूज़ आपके साथ शेयर कर देता हूँ नजकारी कमीशन का 10 साल बाद ओ के 32 करोड़ शेयर सरेंडर करने का फैसला थोड़ा सा जनाव न्यूज़ को पढ़ लेते हैं ज़राए के मुताबिक तीन अहम फैसलों के लिए काबिना कमेटी बरए नजकारी का अहम इजलास दो अगस्त को तलब कर लिया गया वफा काबीना की, की पर पेट्रोलियम डिवीजन को ओ के शेयर्स मुंतकिल करने का फैसला किया गया है ओ शेयर्स दोस्त मुल्क को फरोख्त करने के लिए निजकारी कमीशन को मुंतकिल हुए थे ज़राए का मजीद कहना है कि सावन वेल्थ फंड फाल ना होने के बाय शेयर पेट्रोलियम डिवीज़न को मुंतकिल किए जा रहे हैं आई एम एफ के एतराज़ के बायस सावन वेल्थ फेयर फंड का दायरा और तब्दील किए जा रहे हैं काबीना कमेटी रवा माल माली साल के नशकारी प्रोग्राम के भी मंजूरी देगी नशकारी कमीशन के लिए आठ अरब रुपये की बजट की मंजूरी दिए जाने का भी इम्कान है अचानक डॉलर के हवाले से आपके साथ लेटेस्ट अपडेट कर देता हूँ डॉलर आउटफ्लो Surged seven times to record 2.2 USD billion in financial year 2024. दी कंट्री विटनेस दी हाइस्ट एवर आउटफ्लो ऑफ प्रॉफिट एंड डिविडेंट बाई फॉरन इन्वेस्टर एन फाइनेंशियल ईयर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर सिंस फाइनेंशियल ईयर एटीन एज दी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एस बी पी हैज टू क्लियर द्लॉक लॉक अंडर प्रेशर फ्रॉम दी इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड चाइना एंड अदर्स इस कम्युनिटी ने कल के जनाब इंटरस पॉलिसी रेट को जो कट किया है एस बी पी ने हंड्रेड बेसिस पॉइंट को इसको नाकाफी करार दिया है और अनहैप्पी रहे हैं बिजनेस अनहैप्पी विद मार्जिनल कट इन इंटरेस्ट रेट थोड़ा सा न्यूज़ को पढ़ लेते हैं कराची बिजनेसमैन वर नॉट हैप्पी विद द हंड्रेड बेसिस पॉइंट इंटरेस्ट रेट कट अनाउंस बाय द स्टेट ऑफ पाकिस्तान एस बी पी ऑन मंडे दे वर एक्सपेक्ट एक्सपेक्टिंग अ सब्सटेंशल रिडक्शन ऑफ थ्री हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड बी पी एस फॉर दी रिवाइवल ऑफ़ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जिना बिजनेस कम्युनिटी जो है फोर हंड्रेड थ्री हंड्रेड से लेकर फाइव हंड्रेड बी पी एस डिक्लाइन एक्सपेक्ट कर रही थी उसकी अगेंस्ट गवर्नमेंट ने हंड्रेड बेसिस पॉइंट कट ऑफ किया है जिसको नाकाफी करार दिया जा रहा है बिजनेस कम्युनिटी की तरफ से अब बात करते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के टेक्निकल चार्ट की तो थोड़ा सा इतना मार्केट का ट्रेंड आपको समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपकी लैंडिंग भी हो जाए और जो मैं कहता हूं वो जस्टिफाई भी हो जाए लेकिन उससे पहले आप लोगों से माजत करूंगा क्योंकि आपको बैकग्राउंड के अंदर नुआइस नज़र आ रहा होगा क्योंकि यहाँ पर शदीद बारिशों का मौसम है हैदराबाद के अंदर ऊपर से लोड शेडिंग भी है यूपी वगैरह बंद हो चुके हैं और मैं ऐसी शदीद गर्मी के अंदर छत पर बैठ कर वीडियो बना रहा हूँ तो आपको मेन नोट की वजह से नुमाइस आ रही होगी इसके लिए मैं माजत हुआ हूँ आप बात करते हैं कि ऐसी हंड्रेड नेस के टेक्निकल चार्ट की तो सबसे पहले पोजीशन चेक करेंगे डेली चार्ट की उसके ऊपर मैं उसके बाद में आपके साथ मंथली चार्ट के ऊपर भी डिस्कस करूंगा लेकिन सबसे पहले आप ट्रेंड समझ जाएं कि शॉर्ट टर्म के ऊपर डेली चार्ट के ऊपर क्या पोजीशन बन रही है ये आपकी लर्निंग भी हो रही है और मैं समझता हूँ कि आपको इससे फ़ायदा पहुँचेगा तो थोड़ी समझने की कोशिश किया करें ताकि आपको मार्केट के अंदर कुछ समझ में आए सबसे तो पहले बात करेंगे जना मार्केट के हाई की मार्केट ने लास्ट जो हाई पोस्ट किया है एट्टी वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन का किया है तो ये आपको समझ में आ गया उसके बाद मार्केट ने डिप ली और जो लास्ट अपना लो पोस्ट किया है स्विंग लो वो किया सेवेंटी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट के ऊपर यहाँ पर जनाब मैंने प्राइस लाइन रखी है तो आप देख सकते हैं कि सेवेंटी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट का मार्केट ने लो पोस्ट किया उसके बाद अगेन जरा मार्केट ने ऐसे करेक्शन ली और यहाँ पर रेजिस्टेंट फेस की वो की जनाब सेवेंटी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सेवन की उसके बाद मार्केट ने अगेन डीपली एक नया लो पोस्ट किया डे बिफोर यस्टरडे वो किया जनाब सेवेंटी सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन का उसके बाद मार्केट ने अगेन जनाब आज स्टॉप एंड रिवर्स लिया है और तकरीबन मार्केट ने जो आज अपना हाई पोस्ट किया है मार्केट ने जनाब आज अपना जो हाई पोस्ट किया है सेवेंटी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी सेवन का किया है लेकिन वहाँ से मार्केट यहाँ से स्टॉप एंड रिवर्स हो रही है समझने की बात जनाब यहाँ पर यह कि इंडेक्स अपना हायर हाई पोस्ट करता हुआ नजर नहीं आ रहा है हायर लो पोस्ट करता हुआ नज़र आ रहा है लोअर लो पोस्ट करता हुआ नजर आ रहा है तो यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं कि मार्केट की जो यहाँ पर डाइवर्जेंसीज हैं ट्रेंड की वो डाउनवर्ड की तरफ हमें जाती हुई नजर आ रही है मैं आपको फर्दर क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए तो जनाब आप ये आपके पास बनता है लास्ट है इंडेज का फोर एवर है जो कि एटी का है उसके बाद जनाब यहाँ पर आप देखें मार्केट ने यहाँ पर डिप ली यहाँ पर उसके बाद मार्केट ने अगेन थोड़ी बहुत करेक्शन ली और थोड़ा बहुत हाई पोस्ट किया है सेवेंटी नाइन थाउजेंड सेवन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स का तो उसके बाद अगेन मार्केट ने अपने इस लो को ये मार्केट का जो लो था इसको ब्रेक किया है इसको ब्रेक करके मार्केट ने एक नया लो पोस्ट किया है डे बिफोर येस्टरडे वो किया जनाब सेवेंटी सेवन थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेंटी वन का और उसके बाद आप खुद देख सकते हैं कि आज मार्केट के अंदर फिर स्टॉप एंड रिवर्स देखा गया है और मार्केट अपने प्रीवियस स्विंग हाई को जो जनाब यहाँ बनता है इसको ब्रेक नहीं कर पाई है और यहीं से जनाब उसके पहले ही मार्केट यहाँ से स्टॉप एंड रिवर्स होती हुई नजर आ रही है और हो सकता है कि कल या आने वाले दिनों के अंदर मार्केट अपने नए लोगों को जो कि मार्केट ने डे बिफोर येस्टरडे पोस्ट किया है इसको भी जनाब मार्केट क्रॉस करके इसके नीचे आके नया लो पोस्ट कर दे तो मार्केट का जो ट्रेंड है जब वो डाउनवर्ड की तरफ या यूं कह लें कि एक करेक्शन की तरफ हमें जाता हुआ नजर आ रहा है डेली चार्ट के ऊपर अब बात करते हैं ना मैं वीकली चार्ट आपके साथ ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं वीकली चार्ट के ऊपर आप मार्केट का ट्रेंड देख सकते हैं मैंने आपको पहले ही कह दिया था कि मार्केट की पोजीशन डेली चार्ट के ऊपर वीकली चार्ट के ऊपर यहां पर बेरिश है और एटलीस्ट मार्केट को एट्टी थाउजेंड को मैनेज करना पड़ेगा जब तक मार्केट अपने प्री स्विंग हाई को एटलीस्ट बनता है सेवनटी नाइन थाउजेंड 776 से लेके 80,000 थाउजेंड क्राउंड मार्केट जब तक इस स्विंग हाइक को सस्टेन नहीं करती है मार्केट के अंदर स्ट्रेंथ नहीं आएगी अब बात करते हैं ना आप मंथली चार्ट के ऊपर देखते हैं कि कल मंथली क्लोजिंग कैसी होनी है और करंट मंथ के अंदर क्या पोजिशन हो रही है अच्छा जनाब बात करते हैं मंथली चार्ट की तो के ए सी हंड्रेडेज का मंथली चार्ट आपके सामने ओपन है कल मंथली क्लोजिंग भी होनी है थर्टी फर्स्ट जुलाई को और अभी तक जनाब जो कैंड डिस्ट्रिक्ट बन रही है बुलिश दोजी करॉस बुलिश दोजी क्रॉस बन रहा है जो कि तकरीबन जनाब यहाँ पर सेल लोन स्ट्रेंड को इंडिकेट कर रहा है दोजी क्रॉस का ट्रेंड के टॉप के ऊपर अपेयर होना स्ट्रोप एंड रिवर्स को इंडिकेट करता है ट्रेंड रिवर्सल को भी इंडिकेट करता है और हो सकता है कि जनाब ये दोजी क्रॉस कन्वर्ट हो जाए ग्रेव स्ट्रॉन दोजी यार्ड के अंदर जो कि एक ट्रेंड रिवर्सल कैंडस्ट्रिक बनेगी तो अभी तक की पोजिशन है कैंडस्ट्रिक की साइकोलॉजी आप गौर करेंगे तो लोअर शेडो बिल्कुल मामूली सा है और अपर शेडो काफ़ी लॉन्ग आपको नजर आ रहा है मतलब हायर साइड के ऊपर सेलिंग हुई है सेलिंग का जो सेलर्स का जो जनाब जो, जो गलबा है वो मार्केट के ऊपर हावी रहा है इस मंथ के अंदर जुलाई के अंदर मतलब यहाँ से इन्वेस्टर्स निकलते हुए नजर आ रहे हैं अगर इन्वेस्टर निकल नहीं रहे तो आप कम से कम ये तो कह सकते हैं कि यहां पर पोजिशन बायर्स की वीक होती हुई नजर आ रही है ठीक है जनाब केमिस्ट्री की साइकोलॉजी वीकनेस को बायर्स की पोजिशन को वीक होती हुई नजर आ रही है और यहाँ पर सेलर्स हावी होते हुए नजर आ रहे हैं जो चीज़ चार्ट के ऊपर नजर आ रही है मैं आपके साथ वही शेयर कर रहा हूँ अपनी तरफ से कुछ नहीं कह रहा हूँ और जो कह रहा हूँ वो जस्टिफाई भी हो रहा है तो इना मार्केट की पोजीशन यहाँ पे वीक होती नज़र आ रही है तो इसलिए लगता है कि यहाँ से मार्केट यहाँ से करेक्शन लेना चाहती है क्योंकि शॉर्ट टर्म के ऊपर अगर मैं कहूँ कि मार्केट का ट्रेंड तो वैसे तो बुलिश है ठीक है मंथली चार्ट के ऊपर थोड़ा सा आप चेक कर लेते हैं थोड़ा सा और पोजिशन चेक कर लेते हैं तो मार्केट की ओवरऑल पोजिशन मंथली चार्ट के ऊपर बुलिश है लेकिन काफ़ी लॉन्ग वे बनी है मार्केट ने जो लास्ट अपना जो ये लो पोस्ट किया था तकरीबन यहाँ किया था जो कि फोर्टी फोर थाउजेंड जो सिक्सटी सेवन का था उसके बाद मार्केट ने कहीं पर भी अच्छी खासी करेक्शन नहीं ली है और इतनी बड़ी वे बनी है अगर थोड़ा सा वेव पर आप गौर करेंगे तो काफ़ी बड़ी वेव है मंथली चार्ट के ऊपर यहाँ पर करेक्शन भी इतना हाईली ड्यू है तो मार्केट यहाँ पर करेक्शन लेती हुई नज़र आ रही है जो यहाँ पर इंडिकेशन हो रही है वही बता रहा हूँ तो यहाँ पर आप थोड़ा सा मुहताज रहें एहतियात करें यही बेहतर होगा ऐसा ना हो कि आप यहाँ पर ट्रेप हो जाएँ और मौजूदा हालात भी जो करंट पोजीशन है कंट्री की धरने वगैरह जारी हैं पॉलिटिकल साउंड भी डे बाय डे इंक्रीज हो रहा है और आप खुद देख सकते हैं कि कल जो मेजर ट्रिगर लगे हैं सबसे पहला जो ट्रिगर था जो आपके साथ मैंने कल शेयर किया था कि चाइना की अश्योरेंस कि वो आई एम एफ से निगोशिएशन के अंदर सपोर्ट करेगा और सेकंड जनाब फिच ने जो पाकिस्तान की रेटिंग जो पॉजिटिव ट्रिगर था और थर्ड जनाब स्टेट बैंक ने जो रेट कट किया है तीनों पॉजिटिव ट्रिगर जनाब मार्केट एब्जॉर्ब कर चुकी है और मार्केट ने जैसे उसके ऊपर जो रिएक्शन दिखाया है कल आपको 700 800 पॉइंट मार्केट ने गेन किए और आज उस गेन को सस्टेन भी मार्केट नहीं कर सकी इसका मतलब है जनाब जो रियल फैक्ट्स हैं वो कुछ और हैं जो आपके सामने आ रही हैं फिगर्स वो कुछ और हैं और जो मेन चीज़ है जनाब वो पोलिटिकल स्टेबिलिटी है जब तक वो नहीं आएगी तो मार्केट के अंदर भी बेहतरी नजर नहीं आएगी और जो गवर्नमेंट जो भी फैसले लेगी वो बिल्कुल बेकार जाएंगे सबसे मेन चीज़ पोलिटिकल स्टेबिलिटी आना है तो जनाब मार्केट की पोजीशन यहाँ पर मुझे थोड़ी सी रिस्की फ़ील हो रही है तो इसलिए मैं आपको यही कहूँगा कि फ़िलहाल आप एहतियात करें और फिलहाल कोशिश करें कि सैलोन स्ट्रेंथ पर ही रहें पहले भी कहा था कल भी कहा था अगर डेली चार्ट की बात करूं कल के लिए तो आज मार्केट की जो क्लोजिंग हुई है सेवेंटी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सिक्सटी के बिलो हुई है यही चीज़ जनाब मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप के अंदर भी दोस्तों के साथ शेयर की थी अपने मेम्बर्स के साथ क्लाइंट के साथ आपके साथ भी वही शेयर कर रहा हूँ तो जनाब आप मेरे प्रीमियम ग्रुप के अंदर मौजूद हैं और यहाँ पर तीन बज के अट्ठारह मिनट के ऊपर मैंने कह दिया था कि मार्केट ने अगर, अगर अपनी क्लोजिंग क्लोजिंग बिलो टू सेवेंटी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड सिक्सटी विल कीप टू एन डेज सेलिंग साइड तो जना मार्केट के अंदर अगर सेलिंग रहती है सिक्स हंड्रेड सिक्सटी के बिलो मार्केट क्लोज होती है तो इस सेलिंग को जो फेवर करेगी तो यही चीज़ आपको इंडिकेट कर रहा हूँ अच्छा आज मार्केट के अंदर काफ़ी ज़्यादा पंप एंड डम्प भी किया गया है मनीपुलेट भी किया गया है वो भी आपके साथ शो कर देता हूँ मार्केट का ओवरली चार्ट ओपन है के ए सी हंड्रेड डेज का और चार्ट के ऊपर आप खुद देख सकते हैं कि सेकंड लास्ट ऑल के अंदर कितना मार्केट को पंप एंड डंप किया गया कितनी बड़ी मोनिफुलेशन की गई है मार्केट ने जनाब यहाँ पर अपना लो पोस्ट किया था सेकंड लास्ट ऑल के अंदर जो कि सेवेंटी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के, के अराउंड था तो यहाँ सीधा मार्केट ने अपने पंप किया गया मार्केट को मार्केट को सिक्सटी सॉरी सेवेंटी नाइन थाउजेंड तक लाया गया सेवेंटी नाइन थाउजेंड नाइनटीन के मार्केट अपना हाई पोस्ट किया है वहाँ से अगेन मार्केट को डम करके क्लोजिंग जो है मार्केट की निगेटिव दी गई है सेवेंटी एट थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी एट के ऊपर मतलब मार्केट को काफ़ी ज़्यादा पंप एंड डम भी किया गया है मुझे तो ऐसा लग रहा है कि मार्केट को सेकेंड लास्ट ऑवर के अंदर अपना माल निकाला गया है अपना माल निकाल के मार्केट में से एग्जिट ली गई है क्योंकि इस इंडस्ट्री की जो बनी है सेकेंड ओवर के अंदर सेकेंड लास्ट ओवर के अंदर थोड़ा सा मैं आपको इंडिकेट कर देता हूँ ताकि आपको फर्दर क्लियर हो जाए ये जो कैंडिस्ट्रिक बनी है सेकंड लास्ट रॉक के अंदर ये इसी बात को इंडिकेट कर रही है कि हायर साइड के ऊपर अपना माल निकाला गया है मैं नहीं कह रहा हूँ कैंडस्ट्रिक खुद बता रही है इंडस्ट्रिक का अपर शेडो लॉन्ग होना इस बात को इंडिकेट कर रहा है कि हायर साइड के ऊपर सेलिंग की गई है थोड़ा सा एक वॉल्यूम को भी चेक कर लेते हैं कि इस सेकेंड लास्ट रोक के अंदर वॉल्यूम कैसे लगे हैं तो आप यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं चार्ट के ऊपर कि इस सेकंड लास्ट ऑप के अंदर हाईएस्ट वॉल्यूम जनरेट हुए हैं जो कि डे के अवर्ली चार्ट के ऊपर हाईएस्ट वॉल्यूम है अगर हम बात करेंगे ना थर्टी जुलाई की तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कर्सर रखा है थर्टी जुलाई के वॉल्यूम आपके सामने हैं सबसे हाइस्ट वॉल्यूम लगे हैं सेकेंड लास्ट ऑफ के अंदर जहाँ पर शूटिंग स्टार टाइप की इंडस्ट्रिक बनी है जो कि सेल ऑन स्ट्रेंथ को इंडिकेट कर रही है इसका मतलब है हायर वॉल्यूम के साथ यहाँ पर सेलिंग हुई है सेकेंड लास्ट ऑफ के अंदर तो ये सारी चीज़ें आपको साथ मैंने क्लियर की हैं उम्मीद करता हूँ ना इस वीडियो से आपको फ़ायदा पहुँचेगा आज स्ट्रोक को मैं स्किप कर रहा हूँ क्योंकि शदीद गर्मी हो रही है और वीडियो को मैं लेंगे नहीं कर सकता हूँ लेकिन कोशिश की है कि मार्केट का ट्रेंड मार्केट की पोजिशन आपके सामने रख सकूँ उम्मीद करता हूँ कि ना वीडियो आपको बिल्कुल पसंद आएगी और मेरी ये मेहनत आपको हमेशा पसंद आती रहेगी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा मुझे अपने दुआ में याद रखिएगा हमेशा की तरह अल्लाह हाफिज़